इससे पहले बायो स्टैटिस्टिक्स के मीन मीडियन मोड पर कुछ क्वेश्चंस हमने दिया था ऑब्जेक्टिव टाइप, उसी का सॉल्यूशन आज दे रहा हूं, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस है जनरल कंपटीशन के लिए, बीएससी पार्ट वन के लिए और एमएससी सेमेस्टर टू के लिए। तो क्वेश्चन है, क्वेश्चन है द वेट The weight in kg of 10 girls are 48, 42, 49, 50, 40, 38, 51, 46, 39, 47. Then the number of girls whose weight is more than the mean weight is. The choice is given here. Now directly come to the solution. Sigma x means total sum of the given data. The first of all the values given are added and the sum is 450. Here the total sin already given 10 girls, so n barabar 10, the mean equal to total sum divided by total number sigma x by n, 450 by 10, that is 45. Now come to countdown. Out of these 10 girls, how many girls has more than mean weight? Matlab 45 se zyade. To 45 se zyade 1, 2, 3, 4, 5 और ये 6, इसलिए ये बी आंसर करेक्ट आंसर होगा। बी आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। द करेक्ट आंसर इज बी। द करेक्ट आंसर इज बी। The correct answer is B. Now come to the second question. Second question is, let the average of three numbers is 16 and two of the numbers are 8 and 10. Then the third number is. So let the third number is X. The sigma X equal to X plus 8 plus 10. N equal to 3. So mean equal to sigma x upon n 16, the mean equal to 16 is given in the question. X plus total sum is 18, x plus 18 divided by 3, and this 3 goes to this side, 16 into 3 is equal to x plus 18. The 48 equal to x plus 18, x is equal to 48 minus 18 equal to 30. So the correct answer is the correct answer is 30. Now come to the third question. What is the mean of first 99 natural number? The mean of first 9, the total sum of 99 natural number is given by this formula n plus 1. The mean equal to sigma x by n. The sigma x is equal to n plus n by n. The n is 99. The n plus 1 is 99 plus 1 means 99 is divided by 99. The this 99 is cancelled out by this 99. So the answer is 100. So the
Answer is 100. Now, the question number 4. A random sample of 20 people is classified into following table according to age. The mean age of the people is. The age of the group, age group 15 to 25, 25 to 35, 35 to 45, 45 to 55, 55 to 65. Here the 2, 4, 6 and 5 and 3. These are the frequency and the total sum is frequency is 20. So now you have to choose the choice. Now solution, come to solution. Age group, first of all, find out the midpoint. Midpoint, how far, kaise midpoint nikalenge? Dono ko jor karke 25, 15, 40, usko 2 se divide kiya 20. To 20 mein 10 jodiye 30 aa gaya, 40, 50, 60. Ye aapka frequency diya hua hai question mein. Ye aapne is class interval se nikala chuke, ye group data hai. अब इन दोनों को यहां पर निकाले हैं मैंने सिर्फ एफ एक्स यानी ये सबको मल्टीप्लाई करना है 20 दूना 40 30 चौका 120 6 चौके 240 50 पंचे 250 60 इंटू 3 180 तो टोटल सम इज 20 टोटल एफ एक्स इज इतना नाउ द मीन इज सिग्मा एफ एक्स डिवाइडेड बाई सिग्मा एफ 830 डिवाइडेड बाई 20 तो 0 0 कैंसिल आउट 24 द 8 21 द 2.5 41.5 is the correct answer. 41.5 is the correct answer of this question. Now come to the next question. The mean of 6 number is 47. If one number is excluded, the mean becomes 41. The excluded number is. तो इसको कुछ नहीं करना है. सिक्स नंबर का मीन तो सिग्मा एक्स इससे निकाल लेंगे 6 इंटू 47 फाइव नंबर का मीन ये है तो 5 इंटू 41 तो 6 में से 51 जो निकालेंगे जो बचेगा उसी को हम ये करेंगे वही एक्स्ट्रा नंबर होगा वही क्या होगा एक्स्ट्रा नंबर होगा तो यहाँ पर आंसर जो है हमने इसका भी मीन निकाल दिया है लेकिन मीन नहीं निकालना है यहाँ पर इसको सिर्फ बताना है कि दिस माइनस दिस इक्वल टू दिस ये जरूरी नहीं है यहाँ तक जरूरी नहीं है यहीं तक इस क्वेश्चन में फाइंड आउट करने के लिए कहा गया है इसीलिए 77 इज द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन इज इफ द मीन ऑफ गिवन डाटा इज 14 एंड मीडियन इज 12 देन द मीन इज देन द मोड इज देन द मोड मोड इज इफ द मीन ऑफ गिवन डाटा इज 14 एंड मीडियन इज 12 देन द मोड इज द मोड इक्वल टू 3 मीडियन माइनस 2 मीन दिस इज द फॉर्मूला यू मस्ट रिमेंबर इट इन जनरल कॉम्पिटिशन इट मस्ट बी आस्क्ड तो हेयर 3 इंटू 12 मीडियन इज गिवेन माइनस 2 इंटू मीन मीन इज गिवेन सो 12 थ्री द 36 12 तीन 36 14 दुना 28 तो 36 माइनस 28 इज इक्वल टू 8 देयरफॉर द करेक्ट आंसर इज 8 इफ द मीन ऑफ सेट्स ऑफ नंबर्स 5 8 5 एंड 10 15 21 is 11, then the value of n is, इसको कुछ नहीं करना है सबको ऐड कर देना है इस तरह से टोटल 6 है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 से डिवाइड कर देना है तो अब ये कितना हो गया ये 6 11 से मल्टीप्लाई हो जाएगा चूंकि मीन दिया हुआ है क्वेश्चन में तो 11 6 द 66 और इधर हो गया आपको 59 प्लस n, यानी सब नंबर को ऐड करके 59 प्लस n हुआ n इक्वल टू 59 उस साइड चला जाएगा उठ करके तो n इक्वल टू 66 माइनस 59 इक्वल टू 7 यानी करेक्ट आंसर 7 है
If mean of n observation is m, then the total sum equals 2. यानी यहाँ पर सिग्मा एक्स मांग रहा है, तो मीन को नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से जब मल्टीप्लाई कर देते हैं तो वही टोटल सम हो जाता है, इसीलिए यहाँ पर करेक्ट आंसर एम एन है. यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है? एम एन है. इसका सॉल्यूशन भी नीचे डाल दिया है मैंने. अ क्लास कंसिस्ट ऑफ 50 स्टूडेंट्स आउट ऑफ विच 30 आर गर्ल्स. तो 30 गर्ल्स है तो 20 बॉयज हो गया. द मीन स्कोर ऑब्टेन्ड बाय द गर्ल्स इज 73 एंड दैट ऑफ बॉयज इज 71. देन कंबाइंड मीन ऑफ द क्लासेस इज. इसको करना यह है कि 30 को 73 से मल्टीप्लाई कर देना है, जो यहां मैंने मल्टीप्लाई किया है, और 20 बॉयज है तो 20 को 71 से मल्टीप्लाई कर देना है, जो मैंने यहां पर किया है. तो ये मल्टीप्लाई करने के बाद इतना आया, ये मल्टीप्लाई करने के बाद इतना आया, दोनों को जोड़ दिया, जोड़ने के बाद इतना आया. तो लड़का लड़की मिला के 50 है, तो 50 से इसको डिवाइड कर देंगे तो 0 0 कैंसिल हो गया, 72.2 आंसर आया. इसीलिए यहाँ पर करेक्ट आंसर जो है वो 72.2 होगा. नेक्स्ट क्वेश्चन है, चूज द करेक्ट सीक्वेंस फ्रॉम द फॉलोइंग. तो सबसे ज्यादा बड़ा हो, तीनों मीन में से एम जो है अरिथमेटिक मीन है, जीएम जो है ज्योमेट्रिक मीन है, एचएम जो है हार्मोनिक मीन है. एम क्या है? अरिथमेटिक मीन. जीएम ज्योमेट्रिकल मीन. एचएम हार्मोनिक मीन. तो किसी भी गिवन डाटा का अरिथमेटिक मीन सबसे ज्यादा होता है, हार्मोनिक मीन सबसे कम होता है, इसीलिए करेक्ट आंसर जो है वो डी है. फाइंड द मीडियन फॉर द डेटा 8, 5, 7, 10, 15, 21. तो सबसे पहले पहल सबसे पहले गिवन वैल्यू को हम असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में सजा देंगे, जैसा कि मैंने यहां पर सजाया है. लिखा है अरेंज द गिवन नंबर इन असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर फर्स्ट. सबसे पहला काम ये है, काउंट द नंबर इफ ऑड द मिडिल टर्म विल बी द आंसर. यानी मिडिल टर्म मीन्स n प्लस 1 डिवाइडेड बाय 2 th. या इसी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, 1/2 th, ये होगा उसका. तो इफ इवन एज इन द इंटरवल गिवन फिलो, तो यहां पर इवन जब होगा तो n प्लस nth होगा. ये जो नीचे वाले क्वेश्चन में मैंने डाला है, यहां पर डाला है, तो टोटल नंबर इज 6 जो कि इवन है. यानी 1, 2, 3, 4, 5, 6. तो 6 इवन होता है तो मीडियन लाई करेगा थर्ड एंड फोर्थ टर्म पे, जिसको कैसे निकालेंगे, n बाई 2 एंड n प्लस 1 बाई 2 प्लस ऑब्जर्वेशन प्लस हाफ n प्लस tth ऑब्जर्वेशन डिवाइडेड बाई 2. यानी थर्ड एंड फोर्थ टर्म निकलेगा इसमें, इस क्वेश्चन में. टोटल हो गया 6, तो 6 को जब 2 से डिवाइड करेंगे आएगा थर्ड टर्म, और एक मिला देंगे
तो हो जाएगा 7, हो जाएगा अगला टर्म, तो ये इस तरह से निकाला जाएगा। इसलिए करेक्ट आंसर इसमें क्या होगा, 2 3rd term plus 4th term divided by 2 8 plus 10 बराबर 2 divided by 2 equal to 18 by 2 equal to 9, यानी इस केस में 9 आंसर आएगा। और अगर यही ऑड होता तब इसको सीधे क्या करते, हाफ एन प्लस वन टर्म, यानी 6 के जगह पे ये मीड 5 होता, टोटल 5, तो मीडियन इसका थर्ड टर्म होता, तो थर्ड टर्म 10 है, थर्ड टर्म डिवाइडेड बाय 2। Which of the following shows relation between mean, median and mode? 3 median equal to 2 mean plus mode. 3 median equals to 3 mean plus mode. The mode equal to hota hai 3 median minus 2 mean into mean. Actually formula ye hota hai. Mode equal to 3 median minus 2 mean. To minus 2 mean ko utha ke mode ke plus taraf le gaye to plus ho gaya. तो ये वाला करेक्ट आंसर है। थर्टीन, द मीडियन ऑफ द फर्स्ट 5 होल नंबर इज, फर्स्ट 5 होल नंबर इज 1 2 3 4 5, द टोटल नंबर इज 5, दैट इज ऑड। तो ऑड में अब बड़ी आसानी है कि ये बीच वाला छोड़ करके बाकी दो इधर है, दोनों तरफ बराबर है, इसलिए 3 आंसर सही है इसका। द वेट ऑफ 8 स्टूडेंट्स इन केजीज आर गिवन लाइक दिस, फाइंड द मीडियन वेट। तो यहां पर भी वही वाला मामला है, सीधा सीधा कम्पटीशन में करने का तरीका यह है कि सबसे पहले इसको अरेंज कर दिया, 49 51 52 54 54 58 60 61, तो टोटल यहां पर 8 है, तो 8 में से 3 इधर छोड़ दिया, 3 इधर छोड़ दिया, दोनों तरफ बराबर हुआ। और अगर इसको भी ले लेते हैं तो ये 4 हो जाएगा, तो इसलिए 3 और 4 ये दोनों को छोड़ दिया, तो ये दोनों बच गया, 3 इधर 3 इधर। अब ये दोनों टर्म को जोड़ करके 2 से डिवाइड करेंगे, जो आंसर आएगा वही करेक्ट आंसर होगा। तो 54 प्लस 54, तो दोनों सेम है, तो 2 से डिवाइड करेंगे, 1 54 आ जाएगा। The median of the first 10 composite number is, तो सबसे पहले composite number किसे कहते हैं, जिसका 2 से ज्यादा फैक्टर हो, जिसका 2 से ज्यादा फैक्टर हो, तो 4 का 3 फैक्टर है, 6 भी 3 फैक्टर है, 8 भी 3 फैक्टर है, 9 का भी 3 फैक्टर है, 10 का भी 2 से ज्यादा फैक्टर है, 12 का भी, 14 का भी, 15 का भी, 16 का भी, 18 का भी, तो ये फर्स्ट 10 कंपोजिट नंबर है, 1 2 3, तो यहां पर भी 10 इवन है, तो ये सारे प्रोसेस दिए हुए हैं, और इतना करने के लिए कमीशन में टाइम नहीं रहता है, तो इसीलिए चूंकि टोटल 10 है, तो 10 में से 4 इधर छांट दिया, 4 इधर छांट दिया, बचा बीच के ये दोनों, दोनों को जोड़ करके 2 से डिवाइड कर देंगे, तो सीधा आ जाएगा कितना, 12 10 22,
22 को जब ये 2 से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा 11, इसलिए 11 करेक्ट आंसर है। ये सॉल्यूशन है Identify the mode for the following data set from the given choice. तो यहां पर भी mode कहते हैं जिसकी frequency सबसे ज्यादा होती है, यानी जो number सबसे ज्यादा बार data में है उसी का वही mode कहलाता है। तो इसमें सबसे ज्यादा जो पीछे हमने निकाला है यहाँ पर solution में सबसे ज्यादा 66 है, तो वही इस data का mode हो जाएगा। चार फ्रीक्वेंसी है इसकी। वाइटल इंडेक्स इज रिप्रेजेंटेड बाय टोटल बर्थ डिवाइडेड बाय टोटल डेथ इनटू 100, यानी जो लाइव बर्थ हुआ वो और जो मरा वो, उसको 100 से जब मल्टीप्लाई करते हैं तब वो वाइटल इंडेक्स होता है। CDR क्रूड डेथ रेट, CDR मींस क्रूड डेथ रेट, मींस टोटल नंबर ऑफ डेथ डिवाइडेड बाय टोटल पॉपुलेशन इनटू 100, नहीं टोटल नंबर ऑफ डेथ डिवाइडेड बाय टोटल पॉपुलेशन इनटू 1000, क्योंकि पर 1000 लिया जाता है, नेटेलिटी या मोर्टेलिटी जो है वो पर 1000 लिया जाता है, इसीलिए ये वाला फॉर्मूला करेक्ट है। Which of the following is called biometer? तो biometer यहाँ पर इनमें से सभी को कहा जाता है। Life table, vital index, cost of in living index, all the above. नहीं, life table को biometer कहा जाता है। The average is synonymous to median, mode, mean, central tendency. Central tendency ये सारे सभी हैं, लेकिन mean को average का synonymous कहा जाता है। तो ये थे 20 questions और इसका solutions, आप इसको देखें, आपके general competition वगैरह तमाम चीजों में बहुत valuable होगा।